ॐ श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं रामनाम वरानने। ॐ आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। Namaskar. Namaskar. We are continuing with chapter 1 of the Kishkinda Kandam from verse number 43. आज हम किष्किंधा कांड के प्रथम सर्गा के 43 श्लोक से आगे पढ़ेंगे। ममाप्येवं विशालाक्षी जानकी जातसम्भ्रमा मदनेन अभिवर्तेत यदि नापहृता भवेत्। यदि विशाल नेत्रों वाली सीता का अपहरण न हुआ होता तो वह भी इसी प्रकार बड़े प्रेम से वेग पूर्वक मेरे पास आती। The large-eyed Sita, daughter of Janaka, too, would approach me through love in a flurry, had she not been borne away by the demon. पश्य लक्ष्मण पुष्पाणि निष्फलानि भवन्ति मे पुष्पभार समृद्धानां वनानां शिशिरात्यये। लक्ष्मण ने इस वसंत ऋतु में फूलों के भार से संपन्न हुए इन वनों के ये सारे फूल मेरे लिए निष्फल हो रहे हैं। प्रिय सीता के यहाँ ना होने से इनका मेरे लिए कोई प्रयोजन नहीं रह गया है। See, O Lakshmana, how the blossoms of the forest, rich in their load of flowers, are proving of no use to me in the absence of Sita at the close of winter. रुचिरान् अपि पुष्पाणि पादपानाम् अतिश्रिया निष्फलानि महीं यान्ति समं मधुकरोत्करैः। अत्यंत शोभा से मनोहर प्रतीत होने वाले ये वृक्षों के फूल भी निष्फल होकर भ्रमर समूह के साथ ही पृथ्वी पर गिर जाते हैं। The blossoms of the trees, though lovely due to their surpassing charm, fall to the ground, along with the swarms of black bees being of no use to me. नदन्ति कामं शकुना मुदिताः शङ्गशः कलम् आह्वयन्त इव अन्योन्यं कामोन्मदाखरा मम। हर्ष में भरे हुए ये झुंड के झुंड पक्षी एक दूसरे को बुलाते हुए से इच्छा अनुसार कलरव कर रहे हैं और मेरे मन में प्रेमोन्माद उत्पन्न किए देते हैं। Full of joy, the birds carol at will in flocks, calling to one another as it were and intoxicating me with love. वसन्तो यदि तत्रापि यत्र मे वसति प्रिया नूनं परवशा सीता सापि शोच्यत्यहं यथा। जहां मेरी प्रिय सीता निवास करती है वहां भी यदि इसी तरह वसंत छा रहा हो तो उसकी ये दशा होगी। निश्चय ही वहां पराधीन हुई सीता मेरी ही तरह शोक कर रही होगी। If spring has set in even in that region where my darling Sita is living, fallen as she is under the sway of others, undoubtedly she too is pining for me as I do. नूनं न तु वसन्तस्तं देशं स्पृशति यत्र सा कथं हि असीत पद्माक्षी वर्तयेत् सा मया विना। अवश्य ही जहां सीता है उस एकांत स्थान में वसंत का प्रवेश नहीं है, तो भी मेरे बिना वह कजरारे नेत्र वाली कमल नयनी सीता कैसे जीवित रह सकेगी। Surely spring will never touch the fringe of that region where Sita dwells. Even then, how can that lady with dark lotus eyes survive without me? अथवा वर्तते तत्र वसन्तो यत्र मे प्रिया किं करिष्यति शुश्रोणी सा तु निर्भत्सिता परैः। अथवा संभव है जहां मेरी प्रिय है वहां भी इसी तरह वसंत छा रहा हो, परंतु उसे तो शत्रुओं की डांट फटकार सुननी पड़ती होगी। अतः वह बेचारी सुंदरी सीता क्या कर सकेगी। Or spring does prevail where my darling dwells, but scolded as she is by enemies, what will that fair-limbed lady do? श्यामा पद्म फला साक्षी मृदुभाषा च मे प्रिया नूनं वसन्तम् आसाद्य परित्यक्षति जीवितम्।
जिसकी अभी नई नई अवस्था है और प्रफुल्ल कमल दल के समान मनोहर नेत्र है, वह मीठी बोली बोलने वाली मेरी प्राण वल्लभा जानकी निश्चय ही इस वसंत ऋतु को पाकर अपने प्राण त्याग देगी। Surely, on crossing the threshold of spring, my juvenescent darling, who has eyes resembling the lotus petal and is gentle of speech, will forthwith give up the ghost. दृढं हि हृदये बुद्धिर्मम सम्परिवर्तते नालं वर्तयितुं सीता साध्वी मद्विरहं गता। मेरे हृदय में ये विचार दृढ़ होता जा रहा है कि साध्वी सीता मुझसे अलग होकर अधिक काल तक जीवित नहीं रह सकती। The thought steadfastly revolves in my heart that having fallen a prey to separation from me, the virtuous Sita is unable to survive. मयि भावो हि वैदेह्यास् तत्त्वतो विनिवेशितः ममापि भावः सीतायां सर्वथा विनिवेशितः। वास्तव में विदेही कुमारी का हार्दिक अनुराग मुझ में और मेरा संपूर्ण प्रेम सर्वथा विदेही नंदिनी सीता में ही प्रतिष्ठित है। The affection of Sita, a princess of the Videhi territory, is undoubtedly and truly riveted on me, and my affection too is riveted wholly on Sita. येष पुष्पवहो वायुः सुखस्पर्शो हिमावहः तां विचिन्तयतः कान्तां पावक प्रतिमो मम। फूलों की सुगंध लेकर बहने वाली ये शीतल वायु जिसका स्पर्श बहुत ही सुखद है, प्राण वल्लभा सीता की याद आने पर मुझे आग की भांति तपाने लगती है। This breeze, carrying the fragrance of flowers, which is delightful to the touch and brings coolness to the body, is like fire to me, even as I think deeply of my darling. सदा सुखमहं मन्ये यं पुरा सह सीतया मारुतः स विना सीतां शोकसंजननो मम। पहले जानकी के साथ रहने पर जो मुझे सदा सुखद जान पड़ती थी, वही वायु आज सीता के विरह में मेरे लिए शोकजनक हो गई है। The self same breeze, which I considered as ever agreeable at one time in the company of Sita, is causing grief to me, bereft as I am of Sita. तां विनाथ विहंगो असौ पक्षी प्रणदितस्तदा वायसः पादपगतः प्रकृष्टम् अभिकूजति। जब सीता मेरे साथ थी उन दिनों जो पक्षी कौवा आकाश में जाकर कांव कांव करता था, वह उसके भावी वियोग को सूचित करने वाला था। अब सीता के वियोग काल में वह कौवा वृक्ष पर बैठकर बड़े हर्ष के साथ अपनी बोली बोल रहा है। इससे सूचित हो रहा है कि सीता का संयोग शीघ्र ही सुलभ होगा। In the past, the yonder bird, which is a crow, emitted a hoarse cry while flying through the air, thereby foreboding the abduction of Sita. Now, in the absence of Sita, the crow is crying most delightfully while remaining perched on the tree, thereby predicting her return. येष वै तत्र वैदेह्या विहगग प्रतिहारकः पक्षी मां तु विशालाक्ष्याः समीपम् उपनेष्यति। यही वे पक्षी है जो आकाश में स्थित होकर बोलने पर विदेही के अपहरण का सूचक हुआ, किंतु आज ये जैसी बोली बोल रहा है उससे जान पड़ता है कि ये मुझे विशाल लोचन सीता के समीप ले जाएगा। While this bird, which is the crow, proved at that time during the presence of Sita instrumental by foreboding evil in bringing about the abduction of Sita, the same bird this time leads me to the presence of Sita, a lady with large eyes. पश्य लक्ष्मण सन्नादं वने मद विवर्धनं पुष्पिताग्रेषु वृक्षेषु द्विजानाम् अवकूजताम्। लक्ष्मण देखो, जिनकी ऊपरी डालियां फूलों से लदी हैं, वन में उन वृक्षों पर कलरव करने वाले पक्षियों का ये मधुर शब्द विरही जनों के लिए मदनोन्माद को बढ़ाने वाला है। Know the chorus in the forest of the birds wobbling on the trees crested with flowers to be instrumental in heightening my joy beyond measure, O Lakshmana. विक्षिप्तां पवनेन एताम् असौ तिलकमञ्जरीं षट्पदः सहसाभ्येति मदोद्धूतामिव प्रियाम्।
वायु के द्वारा हिलाई जाती हुई उस तिलक वृक्ष की मंजरी पर भ्रमर सहसा जा बैठा है, मानो कोई प्रेमी कामद से कंपित हुई प्रेयसी से मिल रहा हो। That yonder bee suddenly approaches this flower stalk of a tilaka tree, shaken by the wind, even as a lover would approach his beloved, on one thrilled with joy. कामीनाम् अयम् अत्यन्तं मशोकः शोकवर्धनः स्तबकैः पवनेन उत्क्षिप्तैः तर्जयन्निव मां स्थितः। यह शोक प्रिय विरही कामी पुरुषों के लिए अत्यंत शोक बढ़ाने वाला है। वह वायु के झोंके से कंपित हुए पुष्प गुच्छों द्वारा मुझे डांट बताता हुआ सा खड़ा है। Accentuating beyond measure the grief of lovers, this Ashoka tree, which is supposed to rid those who approach it of their grief, stands threatening me, as it were, through its plumes of flowers shaken by the wind. अमी लक्ष्मण दृश्यन्ते चूताः कुसुमशालिनः विभ्रमोत्सिक्तमनसः संगरागा नरा इव। लक्ष्मण, ये मंजरियों से सुशोभित होने वाले आम के वृक्ष श्रृंगार विलास से मत हृदय होकर चंदन आदि अंगराग धारण करने वाले मनुष्य के समान दिखाई देते हैं। Adorned with blossoms, the yonder mango tree, O Lakshmana, looks like a human being anointed with cosmetics, their mind distracted through love. सौमित्रे पश्य पंपायाश्चित्रासु वनराजिषु किन्नरा नरशार्दूल विचरन्ति यतस्ततः। नरश्रेष्ठ सुमित्रा कुमार, देखो पंपा की विचित्र वन श्रेणियों में इधर उधर किन्नर विचर रहे हैं। See, O Lakshmana, son of Sumitra, how Kinnaras, a species of the demigods, range hither and thither through the picturesque rows of forest trees standing on the brink of the Pampa, O tiger among men. इमानि शुभगन्धीनि पश्य लक्ष्मण सर्वशः नलिनानि प्रकाशन्ते जले तरुण सूर्यवत्। लक्ष्मण, देखो पंपा के जल में सब और खिले हुए ये सुगंधित कमल प्रातः काल के सूर्य की भांति प्रकाशित हो रहे हैं। Behold, O Lakshmana, how these fragrant red lotuses shine on all sides on the water like the rising sun reflected in every ripple of the Pampa. येषा प्रसन्न सलिला पद्म नीलोत्पलायुधा हंस कारण्डवाकीर्णा पंपा सौगंधिकायुधा। पंपा का जल बड़ा ही स्वच्छ है, इसमें लाल कमल और नील कमल खिले हुए हैं, हंस और कारंडव आदि पक्षी सब और फैले हुए हैं तथा सुगंधित कमल इसकी शोभा बढ़ा रहे हैं। Here is Pampa, distinguished by its placid waters, nay, covered all over with lotuses and blue water lilies, thronged with swans and waterfowl, and overspread with Sugandhika flowers, a species of the Kalarahas. जले तरुण सूर्याभैः षट्पदा हत केसरैः पंकजैः शोभते पंपा समन्ताद् अभिसंवृता। जल में प्रातः काल के सूर्य की भांति प्रकाशित होने वाले कमल के द्वारा सब ओर से घिरी हुई पंपा बड़ी शोभा पा रही है। उन कमलों के केसरों को भ्रमरों ने चूस लिया है। Covered on all sides with lotuses, shining like the rising sun reflected in water, their pollen having been scattered by black bees, Pampa spreads its charm. चक्रवाक युता नित्यं चित्र प्रस्थावनांतरा मातंग मृग यूतैश्च शोभते सलिलार्तिभिः। इसमें चक्रवाक सदा निवास करते हैं। यहाँ के वनों में विचित्र विचित्र स्थान है तथा पानी पीने के लिए आए हुए हाथियों और मृगों के समूह से इस पंपा का शोभा और भी बढ़ जाती है। Inhabited by the Chakravakas, which are ruddy geese, all the year, the woodlands about it consisting of wonderful glades, the lake looks charming with the herds of elephants and deer seeking its water. पवन आहत वेगाभिः उर्मिभिः विमले अंबसी पंकजानि विराजन्ते ताड्यमानानि लक्ष्मण। लक्ष्मण, वायु के थपेड़ों से जिनमें वेग पैदा होता है, उन लहरों से ताड़ित होने वाले कमल पंपा के निर्मल जल में
बड़ी शोभा पाते हैं। Being lashed, O Lakshmana, by the waves which have gained velocity through the impact of the winds, the lotuses shine brightly on the limpid waters of the lake. पद्मभद्र विशालाक्षीं सततं प्रिय पंकजाम् अपश्यतो मे वैदेहीं जीवितं न अभिरोचते। प्रफुल्ल कमल दल के समान विशाल नेत्र वाली विदेही राजकुमारी सीता को कमल सदा ही प्रिय रहे हैं। उसे ना देखने के कारण मुझे जीवित रहना अच्छा नहीं लगता है। Life no longer attracts me, unable as I am to see Sita, who has eyes large as lotus petals and who is ever fond of lotuses. अहो कामस्य वामत्वं यो गतमपि दुर्लभां स्मरयिष्यति कल्याणीं कल्याणतरवादिनीम्। ओह, काम कितना कुटिल है, जो अन्यत्र गई हुई एवं परम दुर्लभ होने पर भी कल्याणमय वचन बोलने वाली उस कल्याण स्वरूपा सीता को बारंबार स्मरण दिला रहा है। Oh, the crookedness of Cupid, who puts me in the mind of the blessed Sita, who spoke highly agreeable words, nay, who has disappeared and is so difficult to recover. शक्यो धारयितुं कामो भवेत् अभ्यागतो मया यदि भूयो वसन्तो मां न हन्यात् पुष्पितद्रुमः। यदि खिले हुए वृक्ष वाला ये वसंत मुझ पर पुनः प्रहार ना करे तो प्राप्त हुई काम वेदना को मैं किसी तरह मन में ही रोके रह सकता हूँ। The longing to meet her that has appeared in me may yet be restrained by me if spring, marked by blossom trees, were not to smite me in addition. यानि स्म रम्यानि तया सह भवन्ति मे तानि एव अरमणीयानि जायन्ते मे तया विना। सीता के साथ रहने पर जो जो वस्तुएं मुझे रमणीय प्रतीत होती थी वे ही आज उसके बिना असुंदर जान पड़ती हैं। Those very things which were delightful to me in her company have grown unattractive to me in her absence. पद्मकोश पलाशानि दृष्टुं दृष्टिर्हि मन्यते सीताया नेत्रकोशाभ्यां सदृशानीति लक्ष्मण। लक्ष्मण, ये कमल केशों के दल सीता के नेत्र केशों के समान है, इसलिए मेरी आंखें इन्हें ही देखना चाहती हैं। My eyes love to see the petals of lotus cups in that they are akin to Sita's bud-like eyes, O Lakshmana. पद्मकेसर संसृष्टो वक्षांतर विनिश्रुतः निश्वास इव सीताया भाति वायुर्मनोहरः। कमल केसरों का स्पर्श करके दूसरों वृक्षों के बीच से निकलती हुई ये सौरभ युक्त मनोहर वायु सीता के निश्वास की भांति चल रही है। That soul-ravishing breeze brought into contact with the filaments of the lotuses and emerged through those trees blows like the breath of Sita. सौमित्रे पश्य पंपाया दक्षिणे गिरिसानुषु पुष्पितां कर्णिकारस्य यष्टिं परमशोभिताम्। सुमित्रा नंदन, वह देखो पंपा के दक्षिण भाग में पर्वत शिखर पर खिली हुई कनेर की डाल कितनी अधिक शोभा पा रही है। Behold, O Lakshmana, son of Sumitra, that trunk of the blossomed Karnika tree invested with supreme charm on the mountain peak to the south of Pampa. अधिकं शैलराजो अयं धातुभिस्तु विभूषितः विचित्रं सृजते रेणुं वायुवेग विघाटितम्। विभिन्न धातुओं से विभूषित हुई ये पर्वत राज ऋषिमुख वायु के वेग से लाई हुई विचित्र धूलि की सृष्टि पर कर रहा है। Specially adorned in a large measure by minerals, this Rishyamukh, a king of the mountains, for its part is discharging a dust of various colors and odors wafted by force of winds. गिरिप्रस्थास्तु सौमित्रे सर्वतः संप्रपुष्पितैः निष्पत्रैः सर्वतो रम्यैः प्रदीप्ता इव किंशुकैः। सुमित्रा कुमार चारों ओर खिले हुए और सब ओर से रमणीय प्रतीत होने वाले पत्रहीन पलाश वृक्षों से
उपलक्षित इस पर्वत के पृष्ठ भाग आग में जलते हुए से जान पड़ते हैं। With their lovely Krishsuka trees, richly endowed with flowers and shorn of leaves, the peaks of this mountain, for their part, O Lakshmana, son of Sumitra, appear ignited on all sides. पम्पा तीररुहाश्च इमे संसिक्ता मधुगन्धिनः मालती मल्लिका पद्मकरवीराश्च पुष्पिताः। पंपा के तट पर उत्पन्न हुए ये वृक्ष इसी के जल से अभिषिक्त हो बड़े हैं और मधुर मकरंद एवं गंध से संपन्न हुए हैं। इनके नाम इस प्रकार हैं: मालती, मल्लिका, पद्म और करवीर। ये सब के सब फूलों से सुशोभित हैं। Here are the Malati, the Mallika, the Padma, and the Karavira trees in blossom that have grown on the edge of the Pampa and have been nurtured by it and emit such a sweet aroma. केतक्यः सिन्धुवाराश्च वसन्त्यश्च सुपुष्पिताः माधव्यो गन्धपूर्णाश्च कुन्दुगुल्माश्च सर्वशः। केवड़े, सिंदूरवार तथा वासंती लताएं भी सुंदर फूलों से भरी हुई हैं। गंध भरी माधवी लता तथा कुंद कुसुमों की झाड़ियां सब और शोभा पा रही हैं। There are Ketaki and Sindhuvara trees and climbers named Vasanti in full blossom, as also climbers named Madhavi and jasmine shrubs, all full of fragrance on every side. चिरि बिल्वा मधुकाश्च वंजुला बकुलास्तथा चंपकास् तिलकाश्चैव नागवृक्षाश्च पुष्पिताः। चिरिबिल्लवा, चिलबिल, महुआ, बैंत, मौलसिरी, चंपा, तिलक और नागकेसर भी खिले दिखाई देते हैं। Nay, here are the Chiri Bilva and the Madhuka, the Vanjala, the Bakula, the Champaka and the Tilaka, as well as the Naga trees, all in full blossom. पद्मकाश्चैव शोभन्ते नीलाशोकाश्च पुष्पिताः लोद्राश्च गिरिपृष्ठेषु सिंहकेसर पिंजराः। पर्वत के पृष्ठ भागों पर पद्म का और खिले हुए नील अशोक भी शोभा पाते हैं। वहीं सिंह के आयाल की भांति पिंगल वर्ण वाले लोग्र भी शोभित हो रहे हैं। On hilltops, the Padmaka and the blue Ashoka trees in blossom, and also the Lodhara trees, tawny as the manes of a lion, spread their charm. अंकोलाश्च कुरंटाश्च चूर्णकाः परिभद्रकाः चूताः पाटलयश्चापि कोविदाराश्च पुष्पिताः। अंकोल, कुरान, चूरन का समेल, परिभ्रदक, नीम या मदार, आम, पाटली, कोविदार, मुचकुंद, नारंग और अर्जुन नामक वृक्ष भी पर्वत शिखरों पर फूलों से लदे दिखाई देते हैं। Ankola, Kuranta, Kurnaka and Pratibhadaka trees, mango, patali and Kovidara trees, and also Muchukunda and Arjuna trees are seen in blossom on the mountain peaks. मुचुकुंधा अर्जुनाश्चैव दृश्यन्ते गिरिसानुषु केतको केतक उद्दालकाश्चैव शिरीषाः शिंशपा दवाः शाल्मल्यः किंशुकाश्चैव रक्ताः कुरवकास्तथा तिनिशा नक्तमालाश्च चन्दनाः चन्दनास्तथा। केतक, उच्छालक, लसोड़ा, शीश, शीशम, धव, समेल, पलाश, लाल, कुर्बक, तिनीश, नक्तमाल, चंदन, स्यंदन, हिंताल, तिलक तथा नाग केसर के पेड़ भी फूलों से भरे दिखाई देते हैं। Here are the Ketaka, as also the Udalaka, the Shirisa, the Shimsampa, Dhruva, Shalmali, the Kimshuka trees, as well as the red Kurubaka trees, the Tinisha, and the Kakatamala, and the sandalwood, and the Sindana, and the Hintala, and the Tilaka, as well as the Naga trees, all in bloom. हिंताल हिंतालस्तिलकाश्चैव नागवृक्षाश्च पुष्पिताः पुष्पितान् पुष्पिताग्रभिः लताभिः परिवेष्टितान् द्रुमान् पश्य इह सौमित्रे
पम्पायाः रुचिरान् बहून् वातविक्षिप्तविटपान् यथा सन्नान् द्रुमाणिमान्। सुमित्रा नंदन जिनके अग्र भाल फूलों से भरे हुए हैं, उन लता वलरियों से लिपटे हुए पंपा के इन मनोहर और बहुसंख्यक वृक्ष को तो देखो, वे सब के सब यहाँ फूलों से भरे लदे हुए हैं। हवा के झोंके खाकर जिनकी डालें हिल रही हैं, वे ये वृक्ष झुककर इतने निकट आ जाते हैं कि हाथ से इनकी डालियों का स्पर्श किया जा सके। सलोनी लताएं मदमद सुंदरियों की भांति इनका अनुसरण करती हैं। Behold here, O Lakshmana, the numerous lovely trees in blossom entwined by climbers crested with blossom on the edge of the pampa. Like pretty women drunk with love, the climbers embrace these trees whose branches are tossed by the winds and which are bent so low as to appear quite at hand. लताः समनुवर्तन्ते मत्ता इव वरस्त्रियः पादपात् पादपं गच्छन् शैलाश्चैलं वनाद्वनम्। एक वृक्ष से दूसरे वृक्ष पर, एक पर्वत से दूसरे पर्वत पर तथा इन वन से दूसरे वन में जाती हुई वायु अनेक रसों के आस्वादन से आनंदित सी होकर बह रही है। Passing from tree to tree, from crag to crag, and from wood to wood, the wind blows gently as though enraptured by enjoying diverse tastes from the diverse flowers. वाति नैक रसास्वाद सम्मोदित इवानिलः केचित् पर्याप्त कुसुमाः पादपा मधुगन्धिनः। कुछ वृक्ष प्रचुर पुष्पों से भरे हुए और मधु एवं सुगंध से संपन्न है, कुछ मुकुलों से आवेष्टित हो श्याम वर्ण से प्रतीत हो रहे हैं। Some trees are in full blossom and emit the fragrance of honey, while others are covered all over with buds and appear dark brown of hue because of these buds. केचित् मुकुल संबीताः श्यामवर्णाः इवा बभुः इदं मृष्टमिदं स्वादु प्रफुल्लमिदं इत्यपि। वह भ्रमर राग से रंगा हुआ और ये मधुर है, ये स्वादिष्ट है तथा ये अधिक खिला हुआ है इत्यादि बातें सोचता हुआ फूलों में ही लीन हो रहा है। How sweet is this! How delicious is that! How full blown is that and the other! Reflecting thus, the black bee, steeped in love for the flowers, remains buried in the flowers alone. इदं मृष्टमिदं स्वादु प्रफुल्लमिदं इत्यपि रागरक्तो मधुकरः कुसुमेष्वेव लीयते। निलीय पुनरुत्पत्य सहसान्यत्र गच्छति मधुलुब्धो मधुकरः पंपातीरद्रुमेष्वसौ। पुष्पों में छिपकर फिर ऊपर को उड़ जाता है और सहसा अन्यंत्र चल देता है। इस प्रकार मधु का लोभी भ्रमर पंपा तीरवर्ती वृक्षों पर विचर रहा है। स्वयं झड़कर गिरे हुए पुष्प समूह से आच्छादित हुई ये भूमि ऐसी सुखदायिनी हो गई है, मानो इस पर शयन करने के लिए मुलायम बिछोने ने बिछा दिए गए हों। Remaining hidden in the flowers for some time and then flying off, the black bee, covetous of honey, suddenly moves to the other trees on the margin of the pampa. Strewn with heaps of flowers fallen off themselves, this plot looks as if made smug by bedsheet. इयं कुसुम संगातैः उपस्तीर्णा सुखाकृता स्वयं निपतितैः भूमिः शयन प्रस्तरैरिव। विविधा विविधैः पुष्पैः तैरवे नगसानुषु विस्तीर्णाः पीतरक्ताभाः सौमित्रे प्रस्तराः कृताः। सुमित्रा नंदन पर्वत के शिखरों पर जो नाना प्रकार की विशाल शिलाएं हैं, उन पर झड़े हुए भांति भांति के फूलों ने उन्हें लाल पीले रंग की शैयों के समान बना दिया है। Extensive beds of mixed yellow and red colors of various sizes and designs have been made, as it were, with those flowers of different kinds on tops of the mountains, O Lakshmana. हिमान्ते पश्य सौमित्रे वृक्षाणां पुष्पसंभवम् पुष्पमासे हि तरवः संघर्षादिव पुष्पिताः। सुमित्रा कुमार, वसंत ऋतु में वृक्षों के फूलों का यह वैभव तो देखो।
इस चैत्र मास में ये वृक्ष मानो परस्पर होड़ लगाकर फूले हुए हैं। Behold the wealth of flowers on the trees at the close of winter, O Lakshmana. Indeed, in the month of Chaitra, the month of the flowers, the trees stand clothed with blossoms as if in a spirit of rivalry. आह्वयन्त इव अन्योन्यं नगाः षट्पदनादिताः कुसुमोत्तंस विटपाः शोभन्ते बहुलक्ष्मण। लक्ष्मण वृक्ष अपनी ऊपरी डालियों पर फूलों का मुकुट धारण करके बड़ी शोभा पा रहे हैं तथा वह भ्रमरों के गुंजार से वह इस तरह कोलाहलपूर्ण हो रहे हैं मानो एक दूसरे का आह्वान कर रहे हैं। Rendered noisy by the humming of the bees and as such challenging one another as it were, and their bows crowned with the flowers, the trees, O Lakshmana, look very charming. येष करण्डवः पक्षि विगाह्य सलिलं शुभं रमते कान्तया सार्धं कामम् उदीपयन्निव। ये कांडव पक्षी पंपा के स्वच्छ जल में प्रवेश करके अपनी प्रियतमा के साथ रमन करता हुआ काम का उद्दीपन सा कर रहा है। Diving into the limpid waters, this bird of the Karandava species, a kind of waterfowl, is sporting with its beloved mate, thereby inspiring love as it were in me who has been torn away from my beloved. ओम श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। Om आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। धन्यवाद। धन्यवाद।